जैसा कि आपने देखा लास्ट वीडियो में जो मैं दिखाया था कि गस्टो का एक्सीडेंट हुआ था और उस पर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था, तो उसको सही करवाने के लिए मैं आया हूँ। तो इसकी वीडियो आपको बहुत जल्दी मिलेगी, रीस्टोरेशन वीडियो। तो अभी खुल चुका है, काम चल रहा है। जब काम कंप्लीट हो जाएगा उसकी वीडियो पूरी देखना, बड़ी वीडियो आपको दिखाई देगी गस्टो की। तो पिछली वीडियो में देखा काफ़ी ज़्यादा खुला हुआ था, नक्के के टूटे पड़े थे, तो इसी पे काम करवा रहा हूँ मैं आरडीसी में, आरडीसी गाज़ियाबाद गौरमहल के पीछे। तो देखना पूरी वीडियो, कितनी मेहनत करी है भाई ने। अभी कुछ काम से गए हुए हैं, जब तैयार होगी तो वीडियो देखना, ठीक है। बाय।